बेंगलुरु के कांतिवारा स्टेडियम में हुए शपथ ग्रहण समारोह के बाद अब कर्नाटक की सत्ता औपचारिक रूप से कांग्रेस के पास है। राज्यपाल थावरचंद गहलोत ने सिद्धारमैया को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई। वहीं डीके शिवकुमार ने भी शपथ ली, जो कर्नाटक के डिप्टी सीएम बनेंगे। इसके अलावा 8 विधायकों ने भी मंत्री पद की शपथ ली। इस शपथ ग्रहण समारोह में कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के अलावा कई राज्यों में सत्ता पर काबिज कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों और वरिष्ठ नेताओं के अलावा दूसरी पार्टियों के कई बड़े नेताओं ने शिरकत की। किस तरह की प्रतिक्रिया सामने आई, सुनते हैं। आप देख रहे हैं पूरे स्टेडियम के अंदर कुछ रूप में आम लोगों ने भाग लिया। राहुल जी का संदेश, खड़गे साहब का संदेश और मुख्यमंत्री जी का संदेश, ये एक संदेश है जो वादे किए थे उनको निभाने का। बहुत खुशी है कि नई शुरुआत कर्नाटक में हुई है। आने वाले वक्त में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सब जगह पर चर्चा बुलंद होगा कांग्रेस का। हालात जो देश के बना चुके हैं लोग, लोकतंत्र खतरा है, संविधान की ध्वजियाँ उड़ रही है, उसका माकूल जवाब देने की शुरुआत कर्नाटक में की है। मैं उम्मीद करता हूँ पूरे देश के अंदर माहौल बनेगा, आने वाले वक्त में को सबक मिलेगा, ये मेरा कहना है। कर्नाटक में कांग्रेस की जीत पर पूरे कर्नाटक प्रदेशवासियों को बधाई, शुभकामना। आज सिद्धारमैया जी मुख्यमंत्री के रूप में, डीके शिवकुमार उप मुख्यमंत्री और 8 मंत्रियों ने शपथ ली और सबको बधाई शुभकामनाएं। इस शपथ ग्रहण में दादा जी खड़गे जी, राहुल जी, प्रियंका जी, नीतीश बाबू, स्टालिन, शरद पवार, भूपेंद्र सुक्कू और कम्युनिस्ट पार्टी के नेतागण, साथ ही विभिन्न दल के नेतागण भी आए थे और हमारे कोलिशन गवर्नमेंट के मुख्यमंत्री भी आए थे। ये कर्नाटक की जीत अब लोकसभा में ही कांग्रेस और गठबंधन की सरकार बनाकर ही रुकेगी। सबको बधाई शुभकामनाएं। पहले भी भाजपा वाले बोल रहे थे, मीडिया वाले नहीं, और आपने कर्नाटक का रिजल्ट देखा, उस वक्त भी हम कह रहे थे पूरा विपक्ष साथ है और आज पूरा विपक्ष इस जीत को खुशी मनाने, उल्लास मनाने आया। और ये अभी यहाँ रुक नहीं रहे हैं, अभी 4 प्रदेश की और चुनाव है, उसके बाद 2024 है। असली तैयारी तो इनका जो करप्शन है, बेरोजगारी है, घोटाले है, उसकी है, और निश्चित तौर से 2024 में भी इनको हम लोग दिल्ली से मुक्त करेंगे।